हमारे पास 15X रियलमी का। जो कि इस फ़ोन के फीचर्स की बात करें तो इसमें 7000 mAh की बैटरी मिलेगी, IP69 डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस है। सोनी का 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल OIS कैमरा है, 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है विद AI, जो आपको फोटो क्वालिटी करोगे तो और इनहेंस होकर फोटो को और कैप्चर ब्राइटनेस और सब कुछ इंक्रीज करेगा। विद 140 हर्ट्ज की डिस्प्ले है इसकी, 1200 निट्स तक अल्ट्रा वाइड डिस्प्ले। लाइक अब धूप वगैरह में जाते हो तो अच्छी खासी विजिबिलिटी मिल जाएगी, और 400 की अल्ट्रा परसेंटेज वॉल्यूम है। सो दिस इज़ द बेस्ट फोन इन मिड रेंज। बन गया।